दोस्तों स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे इस वीडियो में। फ्रेंड, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं मोबाइल फोन का वॉल्यूम को लेकर। जी हाँ फ्रेंड, अगर आपके स्मार्टफोन का आवाज कम हो गया है, जैसे कि आप कोई भी गाना बजाते हैं, वीडियो चलाते हैं, तो आपके मोबाइल फोन से अगर साउंड कम निकल रहा है तो आप हमारे इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। फ्रेंड, हम आपको अपने इस वीडियो में मोबाइल फोन का साउंड से रिलेटेड ऐसा डिटेल देने वाले हैं कि अगर आप हमारे इस वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा ना, तो आपके स्मार्टफोन का वॉल्यूम 100% बढ़ेगा। कौन सा सेटिंग से बढ़ेगा, कैसे बढ़ेगा, हम आपको अपने इस वीडियो में डिटेल के साथ समझा देंगे। लेकिन फ्रेंड, वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट करेंगे आपसे कि अगर आप हमारे इस वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब और मेरे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले फ्रेंड बता दें, फर्स्ट स्टेप है कि अगर आपके मोबाइल फोन का साउंड डाउन हुआ है तो आप सेटिंग ऑप्शन में जाकर, और आपको यहाँ पर सेटिंग ऑप्शन में जाने के बाद साउंड एंड वाइब्रेशन का एक ऑप्शन दिखेगा, आप इस पर क्लिक करके चेक कर लीजिएगा कि आपका मोबाइल फोन का साउंड कम है, इधर से तो कहीं कम नहीं है। तो फ्रेंड, यहाँ से देख सकते हैं कि यहाँ पर सारा साउंड अगर आपका ये फुल है, जैसे कि यहाँ पर क्लिक कीजिएगा तो आपको कम सुनाई देगा, कम ज़्यादा लगेगा। तो अगर आपका सब सही है तो ठीक है फ्रेंड, यहाँ से आप क्या कीजिएगा कि इसको मिनिमाइज करके बंद कर दीजिएगा। दोस्तों, आपके साथ हम एक एप्लीकेशन का नाम शेयर करेंगे, आप उस एप्लीकेशन को जाकर प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिएगा। हम उसका नाम आपको लास्ट में बता देंगे। फ्रेंड, सबसे पहले जानते हैं उस एप्लीकेशन के बारे में। फ्रेंड, वो एप्लीकेशन देखिए यही है, हम इसको नेवर कर देते हैं अभी। देखिए, ये एप्लीकेशन डाउनलोड कीजिएगा ना, तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस सामने आ जाएगा। सबसे इंपॉर्टेंट चीज है 125%, 150, 175 और मैक्सिमम। सबसे पहले आप इसको जान जाइए। 125% पर आप सबसे पहले क्लिक करके देखिएगा कि आपका स्मार्टफोन का आवाज बढ़ रहा है कि नहीं। अगर 125% पर भी आपका आवाज नहीं बढ़ रहा है तो आप 150% पर क्लिक करके देखिएगा। अगर इससे भी नहीं बढ़ रहा है तो 175% पर क्लिक करके देखिएगा। फ्रेंड, अगर इतना तक बढ़ जाता है तो आप इतना तक इसको रहने दीजिएगा। आपका स्मार्टफोन का आवाज इतना तक इंक्रीज हो जाएगा तो छोड़ दीजिएगा, मैक्सिमम पर क्लिक मत कीजिएगा, नहीं तो आपके स्मार्टफोन का स्पीकर खराब भी हो सकता है। तो फ्रेंड, हमने आपको इस एप्लीकेशन के बारे में बता दिया। अगर आप इस एप्लीकेशन को चेक करना चाहते हैं तो आप अपने मोबाइल फोन के अंदर क्या कीजिएगा कि इस एप्लीकेशन को ऑन करके 125 या 150% पर क्लिक करके साउंड को टेस्ट कीजिएगा। आपके फ़ोन का स्पीकर का आवाज़ जो है, साउंड है, 100% बढ़ चुका होगा। जी हाँ फ्रेंड, अगर आप हमारे इस वीडियो को पूरा देखे हैं तो 100% बढ़ चुका होगा। हम आपको कोई गाना या म्यूजिक प्ले करके नहीं दिखा रहे हैं क्योंकि कॉपीराइट का इशू हो सकता है। हम 100% बताते हैं कि अगर आपका मोबाइल फ़ोन का अगर साउंड नहीं बढ़ता है तब आप हमको कमेंट कीजिएगा, हम उसके बारे में भी बता देंगे, यानी कि वीडियो बना देंगे। फ्रेंड, आशा करते हैं कि आप हमारे इस वीडियो को देख के कुछ ना कुछ जरूर सीखे होंगे। आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब और मेरे इस वीडियो को एक लाइक और अपने इस दोस्तों में इस वीडियो को शेयर करके जरूर बताइएगा कि अगर उनका मोबाइल फ़ोन का वॉल्यूम कम हो तो उनको शेयर करके जरूर बताइएगा। लेकिन फ्रेंड, अगर आप हमारे इस वीडियो को पूरा देखे हैं तो आपका मोबाइल फ़ोन का वॉल्यूम 100% बढ़ चुका होगा। तो मिलते हैं फ्रेंड नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आपका वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।